अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है उमैर शेख। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब का चैनल हेल्थ एंड ब्यूटी टिप्स। तो आज की हमारी वीडियो के अंदर बात होने वाली है गले की खराश, खांसी और गले के दर्द के रिलेटेड। तो चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। अगर किसी को गले में खराश हो, शदीद खांसी हो या गला दर्द कर रहा हो तो उसके लिए एक इंतहाई आसान, आजमूदा और घरेलू टोटका आपके लिए हाजिर है। आपने करना है ये कि आपने 1 चम्मच शहद लेना है और 1 चम्मच अदरक का रस लेना है। उसको आपने रात को सोते वक्त पी लेना है। उसका थोड़ा सा टेस्ट डिफरेंट होगा, इसलिए वो आपने ये चम्मच 2 पीने के बाद आपने पानी से कुल्ली नहीं करनी, वैसे ही सो जाना है। और ये आपने टोटका सिर्फ़ और सिर्फ 3 दिन आज़माना है। 3 दिन के अंदर अंदर इंशाल्लाह आपको मुकम्मल तौर पर आराम मिल जाएगा। रात को सोते वक्त सिर्फ आपने 2 चम्मच पीने हैं, 1 चम्मच शहद और 1 चम्मच अदरक का रस मिक्स कर लेना है आपने रात को सोते वक्त। तो अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक, कमेंट और शेयर कर दें। वीडियो को शेयर करें। ये फ़ीसबिलिल्लाह है, नॉन प्रॉफिट है। इससे आपको भी सवाब मिलेगा और सदका जारिया है। और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि जैसे ही मैं वीडियो कोई अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। मुझे दें इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।